बरगढ़ जिला अंबाभुना ब्लॉक भुक्ता ठारे विपुल परिमाणर कोडिन मिश्रित कफ सिरप जबत होइछि। गतकाली विश्वस्त सूत्रରୁ खबर पाई संबलपुर अबकारी उप आयुक्त डम्बरुदर खंडा और बरगढ़ अबकारी अधीक्षक प्रदीप पट्टनायक निर्देश क्रमे चढ़ाऊ होइतिला। आमे गोइंदा विभाग आमर भटली अबकारी यूनिट मिलित चढ़ाऊ करता समय आम एक तथ्य पाइलु जे रंजित पातिकार नामक एक व्यक्ति से भक्ता पातिकार पड़ारे विपुल परिमाण में कफ सिरप गच्छित कर बिक्री करने आम से तथ्य अनुसार आम जीवार से गोटे धला जरी अवस्था से रखी से डिटेन कर 324 बोतल कोडेन मिक्सड कफ सिरप जबत कर जड़े व्यक्ति एथिरे अरेस्ट होती। चढ़ाऊर अभियुक्त रंजित पातिकार गिरफ होइतिला बेले जबत होइछि 324 बोतल कफ सिरप। बरगढ़ सुजित बेहरा रिपोर्ट, ओडिशा संवाद।